अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद फैसल सुजुकी सांदलबार मोटर से। आज मैं आपको बताऊंगा सुजुकी GR 150 के बारे में, इसकी स्पेसिफिकेशन और इसको एक साथ पर कैसे हासिल किया जा सकता है इसके बारे में। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। सबसे पहले इस बाइक के अंदर दो कलर पाए जाते हैं, जिसमें ब्लैक और रेड कलर है। दोनों कलरों के अंदर अलॉय रिम सेम है, ब्लैक कलर में है। इंजन इसका ब्लैक पेंट में है, चैन कवर इसका ब्लैक पेंट में है। ये इंतहाई कंफर्टेबल और स्मूथ राइड वाली बाइक है। इस बाइक के अंदर 5 गियर हैं। इस बाइक के अंदर फ्यूल गेज है, गियर यहां पर शो होते हैं, इसके ऑप्शन यहां पे है। पासिंग लाइट का ऑप्शन है। हैंडल लॉक इसका ऊपर से स्विच होता है। पार्किंग लाइट है इस बाइक के अंदर। पार्किंग लाइट के अंदर एक छोटा बल्ब और एक यहां पर। ये इंतहाई खूबसूरत मॉडल है। फ्रंट ब्रेक इसकी डिस्क है जो कि डुअल सिलेंडर है। एक 133 kg इस बाइक का वेट है। इस बाइक की क्वालिटी जो है वो इंतहाई अच्छी है। मोस्टली इस मोटरसाइकिल को लोग टूर के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इसके दोनों कलर हैं, रेड और ब्लैक। इस बाइक की इस वक्त करंट प्राइस जो है 5,52,900 रुपये है और कंपनी इंस्टॉलमेंट पर भी इसको सेल करती है, सेम प्राइस में 0% मार्कअप के साथ। 25% और 40% इसकी डाउन पेमेंट है। रिमेनिंग की 24 एक साथ हैं। 13,900 रुपये माहाना इंस्टॉलमेंट है इसकी। इस बाइक का फ्यूल टैंक 12.5 लीटर का है और पर लीटर 35 to 40 इसकी एवरेज है। इस बाइक को कैश या इंस्टॉलमेंट पे हासिल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। हमारे शोरूम की लोकेशन है सुजुकी सांदलबार मोटर, जड़ावाला रोड, फैसलाबाद। शुक्रिया।